हाय गाइस, देखिए कैसे हमारा जो इंक्यूबेशन चल रहा है बर्ड्स को। हम लोग यह करते हैं, इसका पूरा आदमी देखिए कि साथ में काम होता है। पोल्ट्री फार्म में अलग अलग काम नहीं है, उधर उधर जाने का ज़रूरत नहीं है, सब आदमी एक ही साथ में काम चलता है। किसको भी काम का ज़रूरत है तो मेरा नंबर में फ़ोन करिए, आइए काम करिए। देखिए पोल्ट्री फार्म, हर पोल्ट्री फार्म में सेम काम इसे रखता है। सेल निकाल के मेल्स को मरना है। देखिए मेल से सेल निकाल कर फीमेल को मारता है।